तो एवरीवन ये हम पहुंच चुके हैं इस टाइम शेर शाह टोल प्लाजे के पास। ये देखें ये सामने शेर शाह टोल प्लाजा है। हम जहाँ आए हैं पहले यहाँ पे पानी नहीं था, पहले हम आए हैं तो अब यहाँ पे आके देखो तो यहाँ पे पानी फिर आगे और आ गया मजीद। अभी कह रहे हैं कि अभी 60 लाख पता नहीं 5 लाख 5 लाख का 5 लाख कह रहे हैं कि और रेला आएगा। तो ये हम इधर आए हुए हैं इस टाइम शेर शाह टोल प्लाजे के पास। तो ये देखें यहाँ तक पहुँच चुका है, इससे भी आगे पहुँच चुका है शेर शाह तक। शेर शाह का जो फ्लाई हो रहा था वहाँ तक पहुँच चुका है। अस्सलाम वालेकुम, जैसे कि आप मुझे जानते हैं मैं हूँ मिस्टर फारूक। तो आज हम जा रहे हैं फ्लड देखने। मैं चाहता हूँ कि मैं अपने व्यूअर्स को दिखाऊँ कि मुल्तान के क्या हालात हैं। महक मुल्तानी कैसे गाइस हम बहुत परेशान हैं। तो जैसे कि आपको पता है फ्लड आया हुआ है तो हम देखने जा रहे हैं। हमसे जितनी हेल्प होगी हम उनकी करेंगे और बाकायदा आप भी दुआ करें कि हमसे ज़्यादा से ज़्यादा उनकी इमदाद करें। हमारे इस काबिल तो नहीं है लेकिन हम कोशिश करें। शेर शाह टोल प्लाजे के पास ये देखें ये सामने शेर शाह टोल प्लाजा है। हम जहाँ आए हैं पहले यहाँ पे पानी नहीं था, पहले हम आए हैं तो अब यहाँ पे आके देखो तो यहाँ पे पानी फिर आगे और आ गया मजीद। अभी कह रहे हैं कि अभी 60 लाख पता नहीं 5 लाख 5 लाख का 5 रेला लाख कह रहे हैं कि और रेला आएगा। तो ये हम इधर आए हुए हैं इस टाइम। तो गाइस पहले हम इधर आए थे, पिछली दफ़ा जो हमने व्लॉग बनाया था उस व्लॉग में आपने देखा होगा कि यहाँ तक पानी नहीं था। अब वो जो खंबे के वो जो पिलर देख रहे हैं आप, जो साइड पे इन्होंने बीम टाइप डाले हुए हैं, अब वो फिल हो चुके हैं। हद से ज़्यादा पानी अब ऊपर जा चुका है। तो वो बेहद अफसोस हो रहा है। अल्लाह पाक इन सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। जो लोग बेघर हो गए इन्होंने नकल मकामी की है, अल्लाह पाक उन्हें भी अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। हमारी आप सबसे दुआ की अपील है कि सब लोग इनके लिए दुआ करें जिन किसान भाइयों का नुकसान हुआ। हमारे जो प्यारे मावो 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 पीछे हो गए खड़ी हो, पानी खींचते अंदर नहीं खींचता। तो ऐश आप क्या कहना चाहेंगी? मैं यही कहूँगी कि सबसे अपील है कि दुआ करें कि ये जो रेला है पानी का जल्द से जल्द गुजर जाए। बस। तो ये देखें ये जो इसके बीम है ना ये फुल हो चुके हैं, फिल। तो गाइस ये देखें ये पानी की स्पीड रफ्तार कितनी तेज़ है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से ये पानी जा रहा है। मुझे खुद देख के चक्कर आ रहे हैं इस पानी की तरफ। ये बहुत ही ज़्यादा शदीद स्पीड से ये जा रहा है। वहाँ से अब खंबे के पिलर से आप क्या कर लें, इसकी बीम से कितनी स्पीड से वहाँ जाके इसकी छालें लग रही हैं। ठीक है, तो देख के ही दिल घबरा रहा है। और काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान हैं पानी देख के कि इतना पानी कहाँ से आ गया। और मैं तो ख़ुद देख के हैरान हूँ कि फ़र्स्ट टाइम मैंने इतना पानी देखा है दरियाए चनाब मुल्तान में। तो गाइस ये देखें यहाँ तक पानी आ चुका है। वो हम दरियाए चनाब का वो वाला जो फ्लाई ओवर है शेर शाह टोल प्लाजा से इस तरफ पार कर रहे हैं। तो ये बैक साइड पूरी ही मुजफ्फरगढ़ वाली डूब चुकी है। ये देखें यहाँ तक आया हुआ है पानी रात और इसके पार वहाँ पे भी है पानी। पानी है हर जगह पे, पानी पानी है। और इसको तो ना लेके इसको दुपट्टा लिया तो इसकी माँ बड़ी तरफ। तो गाइस आपको आगे दिखाते हैं यहाँ पे कितना पानी जमा हो चुका है। कि महक मुल्तानी गिरती थी यहाँ पे। और ये देखें यहाँ की लोकेशन भी माशाल्लाह कमाल की है, लेकिन यहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा है। ये देखें। तो गाइस ये देखें ये कश्तियाँ कल वाले व्लॉग में भी थी। और देखें यहाँ भी पानी पहले से कुछ बचाव के लिए रखी हुई हैं ताकि जो भी आए अपनी हिफाजत के लिए कोई किसी की कोई चीज़ रह जाए तो वो इसलिए रखी ताकि कोई अपनी चीज़ें कोई गुम हो जाए, कोई कुछ भी हो जाए तो एमरजेंसी के लिए रखी हुई हैं। और ये गाइस देख सकते हैं आप लोगों ने यहाँ पे अपनी सेफ्टी के लिए अपने घर का सामान वगैरह
हम किसी की फैमिली तो नहीं ला सकते बीच में, लेकिन आपको दूर से दिखा रहे हैं कि ये नकल मकानी हो चुकी है। आ रही हैं, मैं अपना मुंडा बचा के जा रही हूँ। और ये यहाँ पे इंजॉय करने खड़ी हो गई है महक मुल्तानी। और ये वीडियोस बनाने लग गई यहाँ पे महक मुल्तानी अपने दोस्त के साथ। और गाइस देखें, जितना भी हम जूम कर लेना तो पानी ही पानी नज़र आएगा आप लोगों को। पानी बहुत ज़्यादा है। डंगला तो संगला एक में और गाइस ये देखें, यहाँ पे पानी ऐसे जैसे झील का मंजर पेश कर रहा हो। बहुत ज़्यादा पानी है यहाँ पे। जितना मुझसे हो सकता है मैं जूम करके आपको दिखा रही हूँ। और तितली भी आगे जा रही है। गाइस दुआ करो, इतना पानी पानी आया हुआ है इधर, दुआ करो घट हो जाए पानी। बेचारों के घर डूब गए हैं बहुत ज़्यादा। बस और ये हमारे व्लॉग में ट्रेन भी आ गई है। तो देखें गाइस, वो लेवल कल से आधा फुट नीचे आ चुका है। ठीक है, दरिया चनाब कम हो चुका है, लेकिन पल्ली साइड जो ये आधा फुट नीचे है, पल्ली साइड का बैंड तोड़ के इन्होंने शेरशाह वाली तरफ कर दिया सारा पानी। तो पानी की रफ्तार बहुत तेज़ है, लोगों के बहुत से नुकसान हुए हैं। तो जी तो गाइस ये देखें, यहाँ पे लोगों के घर नकल मकानी की हुई है लोगों ने। और